नमस्कार दोस्तों, मैं शुभदीप और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल शुभदीप बर्ड्स इन्फो। और आज हमारे फार्म और एवियरी विजिट करने के लिए दो भैया आने वाले हैं बहुत दूर से। और तो इस वीडियो में हम उनके साथ आपका परिचय भी करा देंगे, तो इसलिए वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक तो जरूर देखना। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जरूर वो सब्सक्राइब वाले बटन को भी एक बार प्रेस कर देना और उसके बगल में जो बेल आइकन है हो जाएगा, उस बेल आइकन को भी एक बार दबा देना। इससे क्या होगा कि हम जो नए नए वीडियो अपलोड करेंगे उसका नोटिफिकेशन आपके कंप्यूटर या मोबाइल फ़ोन में पहुंच जाएगा। और अगर इस वीडियो को अच्छा लगा तो जरूर लाइक जरूर कर देना और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर देना। और एक और बात, आप जो हमें ये बर्ड्स का प्रॉब्लम के लिए जो कमेंट सेक्शन में बहुत सारे कमेंट्स करते हैं कि आपका बर्ड्स को क्या जो बीमारी के लिए क्या करना चाहिए, तो इस वजह से हम तो इस सारे कमेंट का तो रिप्लाई नहीं दे पाते। तो इसीलिए आप मेरे पापा को ये शाम के 6 बजे से रात के 10 बजे तक आप चाहें तो ज़रूर कॉल करना। तो मेरे पापा ज़रूर उसका उस बीमारी के लिए ज़रूर कुछ ना कुछ सॉल्यूशन दे पाएंगे। तो इसी वजह से मेरे पापा को शाम के 6 बजे से रात के 10 बजे तक अगर आप चाहें तो ज़रूर कॉल करना, क्योंकि मेरे पापा तब ऑन रहते हैं कॉल में। तो वो तो अभी आ ही गए हैं, तो चलिए बाहर जाते हैं उनके लिए। अच्छा, आप हम बोले आप कहाँ से आए हैं भैया? आप एक तो परिचय कर लेते हैं। दादा नमस्कार। पहले तो सभी दर्शकों को मेरा इस आपके नए चैनल में शुभदीप बर्ड इन्फॉर्मेशन में दादा क्या कहूँ मैं, मेरे पास लफ्ज़ नहीं है यहाँ पे कि इसको कैसे मैं बयान करूँ। जहाँ पे हम पहुँचे हैं, ये फार्म आपका देख के दिल को खुशी मिली है। एक्चुअली मैं दादा पंजाब से हूँ, ये मेरा दोस्त है। हम दोनों यहाँ पे देखने के लिए आएंगे। मैं बर्ड्स लवर हुए और मैं एक फार्म स्टार्ट करने वाला हूँ, तो उसी के लिए मैं यहाँ पे सोचा मैं खुद जाके देखता हूँ कैसा है कैसा नहीं। आपके वीडियो देखता था मैं, उससे जैसे शुभदीप दिखाते थे और उससे कुछ नॉलेज मिला, तो मैं भी यहाँ पे पहुँचा हूँ। ठीक। तो बर्ड देख के दिल को बहुत खुशी हुई दादा। ये तो छोटा सा है, ये जो कोनूर है लंबास कुछ है और दूसरा बाजिश है जी दादा, वो हमारे नीचे फार्म में है। नीचे बिल्कुल दादा। हाँ दादा, हम उसको जैसे जैसे फार्म आपका तैयार होता गया पार्ट्स में, हाँ। इसके मैंने सभी वीडियो देखे हैं आपके। कैसे उनको वो आपने बनाया उसका फार्म स्टेप बाय स्टेप, जैसे जैसे आपने तैयार किया, तैयार होने के बाद आप जो भी बर्ड्स लेके आए उसको छोड़ा वहाँ पे, उनका सेटअप बनाया, वो सारे हमने दादा आपका पूरा देखा है बड़ी पर। और हमें काफ़ी अच्छा, और मैंने भी वहाँ से काफ़ी कुछ सीखा है। पूरी तरह से मैंने अपने जो फार्म है वहाँ पे उसको बनाया है। मैं वहाँ से वीडियो देखता था पहले, उसके बाद मैंने अपना फार्म का सेटअप किया है वहाँ पे। अच्छा। तो मेरे को काफ़ी नॉलेज मिली है, खूब अच्छा लगा। जी दादा बहुत दादा। तो हो गया जो मैं तुम आओगे मैंने आने के बाद मैंने रास्ता में कोई दादा ऐसी कोई दिक्कत नहीं हुई। जैसे आपसे बात, आपको पता ही है हमारी बात होती रहती थी फोन पे। हाँ। आपने बताया और आपने जैसे गाइड किया, तो हमें आने में कोई दिक्कत नहीं हुई यहाँ। ठीक। तो कारण इसलिए पूछा था, जो सारा आना चाहते हैं उसको थोड़ा कंफ्यूज हो जाता है, जो हम जाएंगे तो कहाँ जाएंगे, जाने के बाद क्या हमारे माइंड में भी थोड़ा है कि हम दूसरे स्टेट से कहीं और जा रहे हैं, हमें पता नहीं है क्या है। पर हमारा ये वहम दूर हो गया, हमें कोई तकलीफ नहीं हुई यहाँ पे आने में, कोई ऐसी परेशानी कि हम रास्ता भूल गए या कुछ हो रहा है, कोई ऐसा वो नहीं हुआ दादा। बिल्कुल हम ठीक आए हैं। और आने के बाद यहाँ पे जो माहौल का और माइंड जो हमारा फ्रेश हो गया, देख के दिल तबीयत खुश हो गई। बहुत ही खूबसूरत दादा। ठीक है दादा, आपका नाम, आप तो इसका दोस्त है जी, तो दोस्त है। आपका नाम? मेरा नाम गुरदीप है, हम पंजाब मोहाली से आए हैं। अच्छा। तो हम बहुत देर से आपके वीडियो देखते थे, तो इनको बहुत मेरे फ्रेंड ने फार्म ओपन करना था अपना। अच्छा। तो उसके रिगार्डिंग हम यहाँ आए हैं। अच्छा,
अच्छा, आपको एक बात बोलना चाहता हूँ, जो सारा व्यूअर्स हम वीडियो देखते हैं जी दादा, वो जो आपको मेरे बारे में उसको क्या बोलना चाहते हैं, बोलिए। दादा मैं तो यही बोलूँगा कि ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो इसको लाइक करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि आपको टाइम टू टाइम ये वीडियो मिलते रहें। उनकी जो बर्ड्स की ज़्यादा आप बनाते हैं उनको आप पोस्ट करते हैं, तो जो सभी बर्ड्स लवर हैं उनको इन्फॉर्मेशन मिलती रहे इस चैनल के थ्रू। और ये चैनल ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने दोस्तों में, अपने फ्रेंड सर्कल में, अपने सभी दोस्तों मित्रों में जितना भी है तो शेयर कीजिए और लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। और मैं बताना चाहता हूँ कि आप इस चैनल को अगर नहीं देखोगे तो आपको इन्फॉर्मेशन भी कुछ नहीं मिलेगी, क्योंकि ये चैनल ऐसा है जहाँ आपको अपने बर्ड्स के हेल्थ के रिगार्डिंग, उनको कैसे आप ब्रीड के लिए या जो भी आप इन्फॉर्मेशन चाहते हैं वो आपको ईजिली अवेलेबल होगी, क्योंकि ज़्यादा टाइम टू टाइम अपडेट करते रहते हैं। कैसे सेटअप है, कॉकटेल हो गया, बजीज हो गए, सभी बर्ड्स की यहाँ पे वो टाइम टू टाइम अपडेट करते रहते हैं और हमें इन्फॉर्मेशन मिलती रहती है, और हमारे लिए भी सबसे ज़्यादा बेनिफिट आ जाता है इस चीज़ का। ये तो बात ठीक है, आप जो बोल रहे हैं ये आपको थैंक यू बोलता हूँ। तो जो सारे व्यूज़ देखते हैं, आप जो आया मेरे जो आप इतना दूर से आया मेरे पास में, मेरा जो माने रिस्पॉन्सिबिलिटी बनता है, माने जो दायित्व बनता है, जो हम बंगाली में जब हम बोलते हैं ये हमारा दायित्व है, ये हम मंगल में बोलते हैं। इसको कोशिश करेंगे जब हम जो निभाएंगे। जी नहीं दादा, आपने ठीक है पूरा यहाँ तक आने में जैसे ही है अभी तक पूरा अच्छे से फील किया, कोई हमें परेशानी नहीं हुई। बर्ड्स भी हम आपसे कुछ परचेज करेंगे ना, ये परचेस करने से ठीक है, आप आया इसलिए ये बढ़िया बात है। नहीं दादा, हाँ बहुत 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 अच्छा लगा दादा। चलिए ताहले मैं वो फर्म में जाए, चलिए ठीक है, चलिए। बंगोली और जावा नहीं रखा दादा आपने? एक जावा है, जावा का क्या चल रहा है जी? हाँ। और कॉकटेल का अभी ये नहीं आएगा, अभी अवेलेबल नहीं है। ये दादा फिर आपने आप इसमें लगाए हुए हैं कि आपको ये बनाना पड़ता है, कैसे करना पड़ता है? ना वो तो हमने एक अच्छा और नेस्टिंग के लिए जो हम नर्सरी को जो ये दिया था, वो उठा के अपने आप डाल देता है, अपने डाल। यार कितने पेड़ हैं? ये एक गिनती नहीं है। आपको गिनती नहीं है? नहीं, ये थोड़ा कुछ एडल्ट है और कुछ ये है, छोटा है। यहाँ पे आपके इस फार्म में ब्रीड किया इसने अभी तक? अंडा दिया, ब्रीड नहीं किया, अंडा दिया हुआ है। हाँ ठीक। एक फ्रिंज का है, ये छोटा फ्रिंज वो है। तो हम एक बोलना चाहते हो, फ्रिंज के लिए सेपरेट केस अच्छा है, कॉलोनी अच्छा नहीं है, ठीक है। आप जो ये करना चाहते हैं, ये कौन सी फिंच है? ये होते जेब्रा फिंच का, ये जेब्रा फिंच है, और वो बंगाली फिंच, वो बंगाल फिंच, और एक और होती है वो गोल्डन का फिंच है, और एक है वो लॉन्ग टेल का है। ओके, फिंच सारा ज़्यादा क्वालिटी है, वो बहुत सारा क्वालिटी है। ये दादा इसका साइज इसका आपने मतलब रखे हुए हैं कि कोई आइडिया छोड़ देते हैं, जैसे इसमें 50 रहेंगे हैं, अगर इसमें फूल थोड़े बढ़ गए कोई दिक्कत तो नहीं है ना? दिक्कत नहीं है, तो हिसाब रखना पड़ेगा, इसलिए ये जो मेल फीमेल कैसा कितना है, नाले और मार्केट करेगा। आज ये जो कॉलोनी में बजिस का माना जो ये हम ये रखते हैं ना, ये फीमेल ज़्यादा रखना पड़ेगा, ठीक है। हाँ, मेल कम रखना पड़ेगा, तो उसको मारपीट झगड़े के लिए कोई ये नहीं है।
और दूसरी बात दादा, आप इसको सिर्फ खाने के में बोल देते हो? ये सुबह से काले चना देता है ओके, और वो कटनी दाना सिर्फ, कंगनी दाना। हाँ बस। बस आप अभी तो एक गर्मी का सीजन और कोई नहीं है। और कितनी बार देते हैं आप दिन में? सिर्फ एक बार सुबह को? वही सुबह को दो, तो ये 2 बार दे रहे, 2 घंटा बाद वही काले चना प्रोवाइड करने के 2 घंटा बाद वो हम वो प्रोवाइड करेंगे। पहले काला चना देते हैं? हाँ, पहले काला चना। काला चना आप डेली देते हो? ना, सप्ताह 3-4 दिन। सप्ताह में 3-4 दिन, मतलब 2 दिन छोड़ के आप लगा? हाँ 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 हाँ। और रात को वही भिगो के सुबह को देते हैं? हाँ, सुबह के देते हैं। ये रात में हम ये पानी और वो जो खाना वगैरह सब निकाल लेते हैं। और दादा फिर ये आप ये जो बाल वगैरह है रात को सारा कुछ बंद कर देते हैं? ये जो ठंड शीतकाल में जो ठंड चलती है उस टाइम को तो उसके ऑन रखते हैं। बहुत अच्छा दादा, बहुत ज़्यादा अच्छा। देख के ना मन खुश होगा, जैसे हम वीडियो में देखते हैं तो उससे भी अच्छा लगा हमें यहाँ पे आके। और देखा हमने, बहुत ही अच्छा, खूबसूरत, लाजवाब। और क्या पूछना चाहते हैं? पूछिए दादा, कोशिश करेंगे। और तो आप जैसे हमें इन्फॉर्मेशन आपके इसके यूट्यूब चैनल के थ्रू द्वारा हमें मिलती रहती है, अप टू डेट होते रहते हैं। उसमें बहुत सारे हमारी क्वेरीज जो हमारे क्वेश्चन होते हैं माइंड में, वो उसी में क्लियर हो जाते हैं। कुछ क्वेश्चन हमारे रह जाते हैं, तो जैसे कि हम सब्सक्राइबर कमेंट में पूछ लेते हैं, तो आप वो कमेंट पढ़ के अगले वीडियो में वो क्वेश्चन पूछ के हमें फिर बता देते हैं। ठीक। तो हमें कोई ऐसी मतलब दिक्कत परेशानी वाली बात नहीं होती कि हमें इसके बारे में पता नहीं है। तो बाकी आपके चैनल के थ्रू हमें सब कुछ पता लगता रहता है। ठीक है, थैंक यू दादा, थैंक यू सो मच। तो चलिए वो हमें थोड़ा चाय पी लेते हैं। हाँ, थोड़ा चलिए, ठीक, आइए। थोड़ा चाय पी लेते। थैंक यू। थैंक यू। चलिए देखिए आते। चलो हाँ चले वो छेड़े दिए सही सान होटल का। हाँ, सान होटल। हाँ ठीक है दादा। हाँ ठीक है। अरे थैंक यू। अच्छा लगा आपसे मिलकर। ठीक है थैंक यू। फिर भी आइए। वीडियो शेष तक देखने के लिए शुक्रिया। और एक बात, अगले वीडियो में हम ज़रूर बारिश के लिए क्या फूड देना चाहिए उसके लिए ज़रूर एक वीडियो अपलोड करूँगा। तब तक नमस्ते।